वीडियो में जब भी कोई टेक्स्ट आता है या फिर कोई फोटो आता है तो एक क्लिक का साउंड सुनाई देता है। इसको लगाते कैसे हैं और मैं सिखाता हूँ। सबसे पहले आपको इंस्टा एडिट को ओपन कर लेना है, उसके बाद फिर अपनी वीडियो को इंपोर्ट कर लेना है। इंपोर्ट करने के बाद आप जो भी टेक्स्ट लगाना चाहते हैं वो टेक्स्ट पे क्लिक करें और यहाँ पे टेक्स्ट लिख दें। टेक्स्ट लिखने के बाद आपको करना क्या है कि थोड़ा सा स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आपको यहाँ मिल जाता है साउंड इफेक्ट्स, उस पे क्लिक कर देना है। अब माउस वाले को क्या करना है, सर्च कर लेना है। तो माउस लेकर आपको यहाँ सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद आपको जो अच्छा लगता है वो क्लिक कर लें। क्लिक करने के बाद अब आपके ऑडियो लग चुका है। चलिए इसको प्ले करके देखते हैं। ऐसे वीडियो के लिए हमारे चैनल को फॉलो करें।